हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ आंवला की चटनी की रेसिपी, जो कि आपके खाने का स्वाद तो बढ़ाएगा ही, बट साथ ही साथ हेयर फॉल के लिए भी बहुत अच्छा होता है। आप एक बार इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे आंवला लिया है, उसको हल्का सा उबाल लिया है और उसके बाद इसमें लहसुन और हरी मिर्च डाल के इसको पीस लिया है मैंने। इसके बाद ना हम इसमें नमक डाल देंगे। पानी ज़्यादा यूज़ नहीं करिएगा पीसने में, बिल्कुल कम पानी डालिएगा और नमक डाल के मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ स्पेशल तड़का डालेंगे हम सरसों का तेल। इसमें राई डाल दिया मैंने, 2 लाल मिर्च डाला है सूखी वाली, और साथ ही साथ मैंने डाल दिया है कड़ी पत्ता। और इसको ना हम डाल देंगे अपनी चटनी में। ये वाला जो तड़का है ना, चटनी का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ाता है, स्वाद के बहुत अच्छा लगेगा ही, और साथ ही साथ आपका हेयर फॉल होना भी बंद हो जाएगा। अभी आंवले का सीज़न चल रहा है, तो इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय बाय।